दोस्तों कैपकट में साउंड इफेक्ट लगाना इतना ही ज़रूरी है जैसे बिरयानी के लिए मसाला। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट का यूज़ करके अपनी वीडियो को काफ़ी प्रोफेशनल बना सकते हैं। सबसे पहले आप ये देखिए, सिंपल है ना, क्योंकि आपको अच्छा नहीं लगा होगा क्योंकि इसमें साउंड इफेक्ट का यूज़ नहीं है। आप ये देखिए, ये आपको अच्छा लगा होगा क्योंकि इसमें साउंड इफेक्ट का यूज़ हुआ है। आप एक और देख लें, आपको अच्छा नहीं लगा होगा क्योंकि इसमें साउंड इफेक्ट का यूज़ नहीं है। आप ये देखिए, ये आपको अच्छा लगा होगा क्योंकि इसमें साउंड इफेक्ट का यूज़ है। इसी तरीके से आप अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट का यूज़ करके अपनी वीडियो को काफ़ी प्रोफेशनल बना सकते हैं। तो ये साउंड इफेक्ट कहाँ से लेने हैं और कैसे यूज़ करने हैं, मैं इसका तरीका आपको स्टेप बाय स्टेप यूज़ समझाऊंगा। आपने वीडियो को कोई भी पार्ट मिस न करना है, तो अगर आपने वीडियो का पार्ट मिस किया तो आपको इसकी समझ नहीं आएगी। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि साउंड इफेक्ट कहाँ से लेने हैं। तो इसके लिए हम साउंड इफेक्ट हम कैपकट एप्लीकेशन में से लेंगे और उसी में इस्तेमाल करेंगे और उसी में इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो सबसे पहले आपने कैपकट एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। अगर आपके पास नहीं है तो सिंपली आपने प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लेनी है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो ये तरीका हम समझेंगे मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों सबसे पहले आपने कैपकट एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस रंग इंटरफेस होगा। आपके सामने जहाँ न्यू वीडियो वाले ऑप्शन आएगा, आपने इस पर क्लिक कर लेना है और वो अपनी वीडियो इंपोर्ट कर लेनी है जिस पर आप साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं। तो मैंने एग्जांपल के लिए एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया। अब हम इस पर साउंड इफेक्ट लगाना सीखेंगे कि कैसे आप साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं, वो भी फ्री वाले। तो सबसे पहले आपने वो अपनी PNG सेलेक्ट कर लेनी है, मतलब आप जिसे यहाँ पर शो कराना चाहते हैं। मैं एग्जांपल के लिए एक PNG सेलेक्ट कर लेता हूँ। के लिए आपके सामने यहाँ एक ओवरले वाला ऑप्शन आएगा, आपने इसमें क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैंने ये एक PNG सेलेक्ट कर लिया है। अब हम इसको प्ले करके देख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये सिंपल तरीके से मूव हुआ है। अब हम इस पर साउंड इफेक्ट लगाएंगे। वो कैसे लगाना है, आपके सामने यहाँ एक ऑडियो वाला ऑप्शन आएगा, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ एक साउंड एफेक्ट्स वाला ऑप्शन नज़र आएगा, आपने इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ आपके सामने बेशुमार साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। और अगर आपको नहीं पता कि कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ पर लगाना है तो इसके लिए आपने यहाँ ChatGPT डाउनलोड कर लेनी है। अगर आपके पास नहीं है आप इसको ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। यहाँ आपने वो अपनी PNG के रिलेटेड सर्च कर लेना है। मैं कुछ इस तरीके से लिख लेता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने ये लिख लिया, इसको प्रॉम्प्ट दे दिया है। आपने इसको यहाँ से देख लेना है, मतलब आपने कॉपी कर लेना है। अब हम इसको सेंड कर लेते हैं तो आपके सामने इसका आंसर आ जाएगा, मतलब ये आपको बता देगा कि कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ पर लगाना है। तो आपके सामने यहाँ इसके नेम आ गए। आपने इन साउंड इफेक्ट को यहाँ कैपकट में आकर सर्च कर लेना है। जैसे एक स्वाइप वाला है, आपने यहाँ इसको सर्च कर लेना है, स्वाइप साउंड। तो आपके सामने यहाँ साउंड इफेक्ट आ गए हैं, आप इन पर क्लिक कर लेना है। अब हम इसको उस PNG में ऐड करेंगे। तो दोस्तों हमारा साउंड इफेक्ट ऐड हो गया। अब हम इसको प्ले करके देख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि अब हमारी वीडियो काफ़ी प्रोफेशनल लगने लगी है, मतलब ये पहले से ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गई है। मतलब आप जो चीज़ यहाँ पर इम्पोर्टेंट शो कराना चाहते हैं तो आपने उस पर ये साउंड इफेक्ट लगाएंगे तो आपकी वीडियो बहुत ही प्रोफेशनल बनेगी। उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।